أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الصلاة حي على الفلاح لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا ذکر ہو رہا تھا, اس میں حجت الوداع کے موقع پر اس طرح درج ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع کے لیے 10 ہجری جمعرات کے دن, جبکہ ذی قعدہ کے 6 دن باقی تھے, روانہ ہوئے. ایک کال کے مطابق ہفتہ کے دن روانہ ہوئے. بہرحال اس میں ایک روایت آتی ہے کہ حضرت اسماء بنت ابی بکر بیان کرتی ہیں کہ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کا ارادہ فرمایا تو حضرت ابو بکر صدیق نے عرض کی, یا رسول اللہ, میرے پاس ایک اونٹ ہے, ہم اس پر اپنا زادرہ لاد لیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایسا ہی کر لو. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر دونوں کے سامان کے لیے ایک ہی اونٹ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ آٹے اور کچھ ستو کا زادرہ بنوایا اور حضرت ابو بکر کے اونٹ پر رکھ دیا. حضرت ابو بکر نے اسے اپنے غلام کے سپرد کر دیا. حضرت اسماء بنت ابی بکر بیان کرتی ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے لیے نکلے. جب ہم عرش مقام پر تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سواری سے اترے اور ہم بھی اترے. تو عائشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک پہلو میں بیٹھ گئیں اور میں اپنے والد کے پہلو میں بیٹھ گئی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر کا سامان اکٹھا ایک اونٹ پر تھا, جیسا کہ پہلے بیان ہو چکا ہے, جو حضرت ابو بکر کے غلام کے پاس تھا. حضرت ابو بکر انتظار کرنے لگے کہ وہ آ جائے. وہ غلام آ گیا مگر اس کا اونٹ اس کے ساتھ نہ تھا. حضرت ابو بکر نے کہا, تمہارا اونٹ کہاں ہے؟ اس نے کہا, گزشتہ رات سے میں اسے گم کر چکا ہوں. حضرت ابو بکر نے کہا کہ ایک ہی اونٹ تھا, وہ بھی تم نے گم کر دیا. تو حضرت ابو بکر اسے مارنے کے لیے اٹھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو قسم فرما رہے تھے اور فرمانے لگے, اس محرم کو دیکھو, یہ کیا کر رہا ہے. ابن امیر عظمہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے زائد نہیں کہا کہ اس محرم کو دیکھو کیا کرنے لگا ہے, اور آپ تو قسم فرمانے لگے. بہرحال جب بعض صحابہ کو معلوم ہوا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو زادرہ گم ہو گیا ہے تو وہ ہیس لے کر آئے. ہیس ایک عمدہ حلوہ ہے جو کھجور اور آٹے اور مکھن سے تیار کیا جاتا ہے. اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھ دیا. حضرت ابو بکر جو اپنے غلام پر غصہ کر رہے تھے, ان سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, اے ابو بکر, نرمی اختیار کرو, یہ معاملہ نہ تمہارے اختیار میں ہے اور نہ ہمارے. اس غلام کی کوشش تو یقیناً یہی رہی ہوگی کہ اونٹ گم نہ ہو, لیکن گم ہو گیا. بہرحال آپ نے فرمایا کہ لو, یہ ایک پاکیزہ غذا آ گئی ہے ہمارے لیے جو اللہ تعالیٰ نے بھیجی ہے, اور اس غلام کے ساتھ ہمارا جو کھانا تھا یہ اس کا بدل ہے. پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اور حضرت ابو بکر نے بھی وہ کھانا کھایا, اور ان لوگوں نے بھی کھایا جو ان دونوں کے ساتھ کھایا کرتے تھے, یہاں تک کہ سب سیر ہو گئے. اس کے بعد حضرت صفوان بن معطل پہنچے. ان کی ذمہ داری قافلے کے پیچھے چلنے کی تھی. ان کے سپرد یہی کام تھا جیسا کہ افق کے واقعے میں بیان ہو چکا ہے کہ پیچھے سے دیکھتے تھے کوئی چیز رہ تو نہیں گئی. حضرت صفوان آئے تو اونٹ ان کے ساتھ تھا اور اس پر زادرہ بھی موجود تھا.
उन्होंने ऊँट को आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ाव के दरवाज़े पर लाकर बिठाया। तब आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर से फरमाया, देखो तुम्हारा सामान में से कुछ गुम तो नहीं हुआ, तुम्हारे सामान में से कुछ गुम तो नहीं हुआ। हज़रत अबू बकर ने अर्ज़ किया, सिवाय एक प्याले के जिसमें हम पानी पिया करते थे कोई चीज़ गुम नहीं हुई। उसी वक्त ग़ुलाम ने कहा कि वो प्याला मेरे पास पहले मौजूद है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि हजरत अलविदा के मौके पर आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज के लिए निकले और आपके साथ आपकी अहलिया अस्मा बिनत उमैस रज़ियल्लाहु अन्हा भी थीं। बस जब वो लोग ज़ुल्हलैफ़ा में पहुँचे तो वहाँ अस्मा के हाँ मोहम्मद बिन अबू बकर की पैदाइश हुई। ज़ुल्हलैफ़ा मदीना से 6-7 मील के फासले पर मुकाम है। बहरहाल अबू बकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर दी कि इस तरह पैदाइश हुई है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको इरशाद फरमाया कि असमास को कहें कि गुस्ल कर लें, फिर हज का अहराम बांध लें और सब काम करें जो दूसरे लोग यानी हाज ही करते हैं, सिवाय इसके कि वो बैतुल्लाह का तवाफ़ न करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वादी उस्फान से गुज़रे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तफ़सार फरमाया, ए अबू बकर ये कौन सी वादी है? अबू बकर ने जवाब दिया, ये वादी उस्फान है। आपने फरमाया, यहाँ से हज़रत हूद और हज़रत साले 2 सुर्ख ऊँटों पर सवार जिनकी मुहार खजूर की छाल की थी, चोगा पहने हुए और ऊपर सफ़ेद और काली नक्शदार चादर ओढ़े हुए तलबीह कर कहते हुए बैतुल अतीक के हज के लिए गुजरे थे। हजरत अलविदा के सफ़र में जिन लोगों के साथ कुर्बानी के जानवर थे उनमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का भी सिद्दीक़ भी शामिल थे। हज़रत अबू बकर बयान करते हैं कि मैंने हजरत अलविदा में देखा कि सुहैल बिन अम्र ज़िबा करने की जगह पर खड़े हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्बानी के जानवर को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करीब कर रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से इसको ज़िबा किया, फिर सर मंडवाने वाले को बुलाया और अपने बाल मंडवाए। कहते हैं कि मैंने सुहैल को देखा कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक अपनी आँखों से लगा रहा था। कहते हैं उस वक्त मुझे याद आ गया कि यही सुहैल सुलह हुदैबिया के वक्त आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखने से रोक रहा था, जो मायद पर लिखी जानी थी। कहते हैं हज़रत अबू बकर के मैंने अल्लाह ताला की हमद सना बयान की जिसने सुहैल को इस्लाम की तरफ हदायत दी, और फिर जब हदायत दी तो फिर इखलास व वफा में वे इंतहा बढ़े। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी बीमारी के दौरान हज़रत अबू बकर सिद्दीक के नमाज़ें पढ़ाने के बारे में आता है। हज़रत आयशा बयान फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीमारी में फरमाया, अबू बकर से कहो कि लोगों को नमाज़ें पढ़ाएं। हज़रत आयशा ने कहा, मैंने अर्ज़ किया, हज़रत अबू बकर जब आपकी जगह खड़े होंगे तो रोने की वजह से लोगों को सुना ना सकेंगे, इसलिए आप हज़रत उमर को कहें कि वो लोगों को नमाज़ें पढ़ाएँ। हज़रत आयशा कहती थी मैंने फिर हज़रत हफ्सा से कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप कहें कि हज़रत अबू बकर जब आपकी जगह खड़े होंगे तो रोने की वजह से लोगों को सुना नहीं सकेंगे, इसलिए आप हज़रत उमर से कहें कि वो लोगों को नमाज़ पढ़ा दें। हज़रत हफ्सा ने ऐसा ही किया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नाराज़ हुए कि खामोश रहो, तुम तो यूसुफ़ वाली औरतें हो, अबू बकर से कहो वही लोगों को नमाज़ पढ़ाएं। वफात से कबल जब आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार थे तो हज़रत अबू बकर की गैर मौजूदगी में हज़रत बिलाल ने हज़रत उमर को नमाज़ पढ़ाने के लिए कह दिया। जब हुजरे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत उमर की आवाज़ पहुंची तो आपने फरमाया, अबू बकर कहाँ हैं? अल्लाह और मुसलमान ये बात नापसंद करते हैं
कि अबू बकर के अलावा कोई और नमाज़ पढ़ाए। फिर हज़रत अबू बकर को बुलाया गया तो उस वक्त पहुँचे जब हज़रत उमर नमाज़ पढ़ा चुके थे। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी के दौरान और आपकी वफ़ात तक हज़रत अबू बकर ही नमाज़ पढ़ाते रहे। हज़रत आयशा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीमारी में हज़रत अबू बकर से फरमाया कि वो लोगों को नमाज़ पढ़ाएं, इसलिए वो उन्हें नमाज़ पढ़ाया करते थे। उरवा कहते हैं थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीमारी में कुछ तकलीफ़ महसूस की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए, मस्जिद में आए, क्या देखते हैं कि हज़रत अबू बकर आगे खड़े होकर लोगों को नमाज़ पढ़ा रहे हैं। जब हज़रत अबू बकर ने आपको देखा तो पीछे हटे। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इशारा किया कि अपनी जगह ही रहें, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर के बराबर उनके पहलू में बैठ गए। हज़रत अबू बकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज के साथ नमाज़ पढ़ते और लोग हज़रत अबू बकर की नमाज के साथ नमाज़ पढ़ते। सही बुखारी में एक, ये भी बुखारी की रवायत है, एक और रवायत इस तरह है, हज़रत अनस मालिक अंसारी से ही रवायत है कि हज़रत अबू बकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बीमारी में जिसमें आपकी वफ़ात हो गई लोगों को नमाज़ पढ़ाया करते थे, यहाँ तक कि जब पीर का दिन हुआ और वो नमाज में सफ़ों में थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुजरे का पर्दा उठाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें देख रहे थे और आप खड़े हुए थे, गोया कि आपका चेहरा मुबारक कुरान मजीद का वर्क था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुश होकर तबस्सुम फरमाया और हमें ख़्याल हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने की वजह से हम खुशी से आजमाइश में पड़ जाएँगे। इतने में हज़रत अबू बकर अपनी एड़ियों के बल पीछे हटे ता वह सफ़ में मिल जाएँ और वो समझे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए बाहर तशरीफ़ ला रहे हैं, मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाकर अपनी यही गा के नमाज़ पूरी करो और पर्दा डाल दिया और आप उसी दिन फौत हो गए। हज़रत मुस्लिम आउद पहली रवायत के मुताबिक एक जगह बयान फरमाते हैं कि हज़रत आयशा फरमाती हैं कि जब आप मर्ज़ुल मौत में मुबतला हुए तो बवजह सख्त ज़ौफ़ के नमाज़ पढ़ाने पर कादर न थे, इसलिए आपने हज़रत अबू बकर को नमाज़ पढ़ाने का हुक्म दिया। जब हज़रत अबू बकर ने नमाज़ पढ़ानी शुरू की तो आपने कुछ आराम महसूस किया और नमाज के लिए निकले। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि हज़रत अबू बकर को नमाज़ पढ़ाने का हुक्म देने के बाद जब आप नमाज़ शुरू हो गई तो आपने मर्ज़ में कुछ खिफत महसूस की, बस आप निकले कि दो आदमी आपको सहारा देकर ले जा रहे थे। उस वक्त कहती हैं कि उस मेरी आँखों के सामने नज़ारा है कि शिद्दत दर्द की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम ज़मीन से छूते जाते थे। आपको देखकर हज़रत अबू बकर ने इरादा किया कि पीछे हटाएं। इस इरादे को मालूम करके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर की तरफ इशारा फरमाया कि अपनी जगह पर रहो। फिर आपको वहाँ लाया गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर के पास बैठ गए। उसके पास रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़नी शुरू की और हज़रत अबू बकर ने आपकी नमाज के साथ नमाज़ पढ़नी शुरू की और बाकी लोग हज़रत अबू बकर की नमाज़ की इत्तबा करने लगे। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बारे में एक जगह इस तरह उरवा बिन ज़ुबैर ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा हज़रत आयशा से रवायत की है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए और हज़रत अबू बकर उस वक्त सना में थे, यानी गवाह है सना मुज़ाफ़ात में। ये ख़बर सुन के हज़रत उमर खड़े हुए, जब हसन वफ़ात की खबर पहुँची तो हज़रत उमर अबू बकर तो वहाँ थे नहीं, हज़रत उमर अबू बकर मौजूद थे, वो खड़े हुए और कहने लगे अल्लाह की कसम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत नहीं हुए। हज़रत आयशा कहती थी कि हज़रत उमर कहा करते थे कि अल्लाह की कसम मेरे दिल में यही बात आई थी कि अल्लाह आपको ज़रूर ज़रूर उठाएगा तो बाज़ आदमियों के हाथ पाँव काट देंगे। इतने में हज़रत अबू बकर आ गए और उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे से कपड़ा हटाया और आपको बोसा दिया और कहने लगे
मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, आप ज़िंदगी में भी और मौत के वक्त भी पाक साफ हैं। उस ज़ात की कसम है जिसके हाथ में मेरी जान है, अल्लाह आपको कभी दो मौतें नहीं दिखाएगा। ये कहकर हज़रत अबू बकर बाहर चले गए और कहने लगे कि ए कसम खाने वाले ठहर जाओ, यानी हज़रत उमर को कहा कि ठहर जाओ। जब हज़रत अबू बकर बोलने लगे, हज़रत उमर बैठ गए। हज़रत अबू बकर ने हम तो सना बयान की और कहा अला मन कान याबुद मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़इन्ना मुहम्मदन क़द माता वमन कान याबुदुल्लाह फ़इन्नल्लाह हय्युन ला यमूत। देखो जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूछता था सुन ले कि मोहम्मद तो यकीनन फौत हो गए हैं, और जो अल्लाह को पूछता था उसे याद रहे कि अल्लाह ज़िंदा है, कभी नहीं मरेगा। और हज़रत अबू बकर ने आयत पढ़ी इन्ना का मैयतों व इन्ना हुम मैयतों, तुम भी मरने वाले हो और वो भी मरने वाले हैं। फिर उन्होंने ये आयत पढ़ी वमा मोहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन कबले रसूल अफ़ाइम माता ओ कुतलन कलब तुम अला आकाबिकुम उमै अनकलब अला आखिब है फलाजुल्ला शया वसयजिल्लाह हुशाकरीन। कि मोहम्मद सिर्फ एक रसूल हैं, आपसे पहले सब रसूल फौत हो चुके हैं, तो फिर क्या अगर आप फौत हो जाएं या कत्ल किए जाएं तो तुम अपनी एड़ियों के बल फिर जाओगे? और जो कोई अपनी एड़ियों के बल फिर जाए तो वो अल्लाह को हरगिज़ नुकसान न पहुंचा सकेगा, और अनकरीब अल्लाह शुक्र करने वालों को बदला देगा। रावी कहते हैं कि सुनकर लोग इतना रोए कि हिचकियाँ बन गईं। हज़रत इब्ने अब्बास कहते हैं कि अल्लाह की कसम ऐसा मालूम हुआ कि गोया लोग उस वक्त तक कि हज़रत अबू बकर ने वो आयत पढ़ी जानते ही न थे कि अल्लाह ने यह आयत नाजिल भी की थी। गोया तमाम लोगों ने उनसे ये आयत सीखी। फिर लोगों में से जिस आदमी को भी मैंने सुना यही आयत पढ़ रहा था। रावी कहते हैं सईद बिन मुसैब ने मुझे बताया कि हज़रत उमर ने कहा अल्लाह की कसम जूँ ही कि मैंने अबू बकर को यह आयत पढ़ते सुना मैं इस कदर घबराया कि दहशत के मारे मेरे पाँव मुझे संभाल ना सके और मैं ज़मीन पर गिर गया। जब मैंने हज़रत उमर को याद पढ़ते सुना मैंने जान लिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बयान करते हैं कि हज़रत अबू बकर हज़रत उमर के पास से गुज़रे इस हाल में कि हज़रत उमर ये कह रहे थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत नहीं हुए और उस वक्त तक फौत नहीं होंगे जब तक कि अल्लाह मुनाफिकों को कत्ल ना कर दे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं कि वो यानी सहाबा ये सुनकर खुशी का इजहार करते थे और अपने सरों को उठाते थे। तो हज़रत अबू बकर ने फरमाया ऐ शख्स यकीनन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए हैं। हज़रत उमर को मुखातब किया कहा यकीनन अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए हैं, क्या तूने नहीं सुना कि अल्लाह ताला फरमाता है कि इन्ना का मैयतूं व इन्ना हूँ मैयतून, तुम भी मरने वाले हो और वो भी मरने वाले हैं। और ये भी कि वमा जालना ले बशर मिन कबलिकल खुल्द कि और हमने किसी बशर को तुझसे पहले हमेश की अता नहीं की। फिर आप हज़रत बकर मेंबर पर तशरीफ़ लाए और खिताब किया। बहरहाल इस हदीस की तशरीह में अबू अब्दुल्ला कुर्तुबी बयान करते हैं कि इस बात में हज़रत बकर सिद्दीक की शुजात पर बहुत बड़ी दलील है, क्योंकि शुजात की इंतहा यह है कि मसाइब के नाजिल होने के वक्त दिल का साबित कदम रहना, और कोई मुसीबत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात की मुसीबत से बढ़कर ना थी मुसलमानों के उस वक्त। बस उस वक्त आप की शुजात और इलम ज़ाहिर हुआ, दोनों ही ज़ाहिर हुए। बहादुरी भी ज़ाहिर हुई कि सदमे को बर्दाश्त किया और कुरान करीम की आयत जो का तशरीह की उससे इलम भी ज़ाहिर हुआ। हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमाते हैं कि कुतुब अहादीस और तवारीख से ये रवायत दर्ज है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात का सहाबा पर इस कदर असर हुआ कि वो घबरा गए और बाद से तो बोला भी ना जाता था और बाद से चला भी ना जाता था।
और बाज अपने हवास और अपनी अकल को काबू में न रख सके, और बाज पर तो इस सदमे का ऐसा असर हुआ कि वो चंद दिन में घुल घुल कर फौत हो गए। हज़रत उमर पर इस सदमे का इस कदर असर हुआ कि आपने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात की ख़बर को बावर ही न किया और तलवार लेकर खड़े हो गए और कहा कि अगर कोई शख्स ये कहेगा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौत हो गए हैं तो मैं उसे कत्ल कर दूँगा। आप तो मूसा अलैहिस्सलाम की तरह बुलाए गए हैं, जिस तरह वो 40 दिन के बाद वापस आ गए थे, इसी तरह आप कुछ अरसे के बाद वापस तशरीफ लाएँगे, और जो लोग आप पर इल्ज़ाम लगाने वाले हैं और मुनाफिक हैं उनको कत्ल करेंगे और सलीब देंगे। और इस कदर जोश से आप इस दावे पर मुसर थे कि सहाबा में से किसी को ताकत ना हुई कि आपकी बात को रद्द करे। और हज़रत उमर के इस जोश को देखकर बाद लोगों को यकीन हो गया कि यही बात दुरुस्त है, आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत नहीं हुए, और उनके चेहरों पर खुशी के आसार ज़ाहिर होने लगे। या तो सर डाले बैठे थे या खुशी से उन्होंने सर उठा लिए। इस हालत को देख कर बाज़ दूर अंदेश सहाबा ने एक सहाबी को दौड़ाया कि हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु को, जो इस वजह से कि दरमियान में हज़रत सरसंग की तबीयत कुछ अच्छी हो गई थी, आपकी इजाज़त से मदीने के पास ही एक गांव की तरफ गए हुए थे, जल्द ले आएँ, वापस बुला लाएँ। बहरहाल वो चले ही थे कि हज़रत अबू बकर उनको मिल गए, वापस आ रहे थे। उनको देखते ही उनकी आंखों से आंसू जारी हो गए, उन सहाबा को जो इतला देने जा रहे थे, और जोश गिरिया को जब्त न कर सके। हज़रत अबू बकर समझ गए कि क्या मामला है, और उन सहाबी से पूछा कि क्या रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए हैं। उन्होंने जवाब दिया कि हज़रत उमर कहते हैं कि जो शख्स कहेगा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए हैं, मैं उसकी गर्दन तलवार से उड़ा दूँगा। इस पर हज़रत अबू बकर आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तशरीफ़ ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक पर जो चादर पड़ी थी उसे हटा कर देखा और मालूम किया कि आप फिलवाक़िया फौत हो चुके हैं। अपने महबूब की जुदाई के सदमे से उनके आंसू जारी हो गए, और नीचे झुक कर हज़रत अबू बकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी पर हज़रत अबू बकर ने बोसा दिया और कहा कि बखुदा अल्लाह ताला तुझ पर दो मौतें जमा नहीं करेगा। तेरी मौत से दुनिया को वो नुकसान पहुँचा है जो किसी नबी की मौत से नहीं पहुँचा था। तेरी ज़ात सिफत से बाला है, और तेरी शान वो है कि कोई मातम तेरी जुदाई के सदमे को कम नहीं कर सकता। अगर तेरी मौत का रोकना हमारी ताकत में होता तो हम सब अपनी जानें देकर तेरी मौत को रोक देते। यह कहकर कपड़ा फिर आपके ऊपर डाल दिया और उस जगह की तरफ आए जहाँ हज़रत उमर सहाबा का हलका बनाए बैठे थे, और उनसे कह रहे थे कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत नहीं हुए बल्कि ज़िंदा हैं। वहाँ आकर आपने हज़रत उमर से कहा कि आप ज़रा चुप हो जाएँ, मगर उन्होंने उनकी बात ना मानी और अपनी बात करते रहे। इस पर हज़रत अबू बकर ने एक तरफ होकर लोगों से कहना शुरू किया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दर हकीकत फौत हो चुके हैं। सहाबा कराम ने हज़रत उमर को छोड़कर आपके गिर जमा हो गए, और बिलाआख़िर हज़रत उमर को भी आपकी बात सुननी पड़ी। आप हज़रत अबू बकर ने फरमाया, जिसमें पहले जिक्र हो चुका है, कि वमा मोहम्मद इल्ला रसूल कद खलत मिन कबले रसूल अफ़ाई माता और कुतल कलब तुम अला आकाबिकुम इन्ना का मैयतुम व इन्ना हूँ मैयतुन या अय्युहन्नासु मन काना याबुदु मोहम्मदन फ इन्ना मोहम्मदन कद माता व मन काना याबुदुल्लाह फ इन्नल्लाह हय्युम ला यमूत। यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी एक रसूल हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले सब रसूल फौत हो चुके हैं, फिर अगर आप फौत हो जाएं या कत्ल हो जाएं तो क्या तुम लोग अपनी एड़ियों के बल फिर जाओगे? ताकि एक तू भी फौत हो जाएगा और ये लोग भी फौत हो जाएंगे। ऐ लोगों, जो कोई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परस्तिश करता था वो सुन ले कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए, और जो कोई अल्लाह की इबादत करता था उसे याद रहे कि अल्लाह ज़िंदा है और फौत नहीं होता। जब आप हज़रत बकर ने मुस्कुरा वाला दोनों आयात पढ़ी और लोगों को बताया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो चुके हैं, तो सहाबा पर हकीकत आश्कार हुई और वो बेख्तियार रोने लगे। और हज़रत उमर ख़ुद बयान फरमाते हैं कि जब आयात कुरानिया से हज़रत बकर ने आपकी वफ़ात साबित की
तो मुझे ये मालूम हुआ कि गोया ये दोनों आयतें आज ही नाजिल हुई हैं और मेरे घुटनों में मेरे सर को उठाने की ताकत ना रही, मेरे कदम लुढ़कड़ाए और मैं बेख्तियार शिद्दत सदमा से ज़मीन पर गिर पड़ा। इसी हवाले से मुसलमानों का जो पहला अजमा है इस बारे में मुस्लिम बयान फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले तमाम अम्बिया फौत हो चुके हैं जिनमें मसीह भी शामिल हैं। चुनांचे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात पर जब मुसलमान घबरा गए और ये सदमा उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो गया तो हज़रत उमर ने इसी घबराहट में तलवार खींच ली और कहा कि अगर कोई शख्स ये कहेगा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा गए हैं तो मैं उसकी गर्दन काट दूँगा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत नहीं हुए बल्कि हज़रत मूसा की तरह खुदा से मिलने गए और फिर वापस आएंगे और मुनाफिकों को ख़त्म करेंगे फिर वफात पाएंगे। गोया उनका ये अकीदा था कि मुनाफिक जब तक ख़त्म ना हों आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत नहीं हो सकते, और चूँकि मुनाफिक आपकी वफात तक मौजूद थे इसलिए वो समझे कि आप फौत नहीं हुए। हज़रत अबू बकर जो सूर मदीना के बाहर एक गाँव में गए हुए थे तशरीफ़ लाए, आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर गए, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिसम मुबारक देखा, मालूम किया कि आप वाकई वफात पा चुके हैं। इस पर फिर आप वापस तशरीफ़ लाए, बाहर तशरीफ़ लाए और कहते हुए आए कि अल्लाह ताला रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो मौतें नहीं देगा, यानी एक मौत जिस्मानी और दूसरी मौत रूहानी कि आपकी वफात के साथ ही मुसलमान बिगड़ जाएँ। फिर आप सीधे सहाबा के इज्तिमा में गए और लोगों से कहा कि मैं कुछ कहना चाहता हूँ। हज़रत उमर तलवार लिए खड़े थे और ये इरादा करके खड़े थे कि अगर कोई किसी ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का ऐलान किया तो मैं उसको कत्ल कर दूँगा। हज़रत अबू बकर खड़े हुए और उन्होंने लोगों को वही बात की कि मन काना मिनकुम याबुदु मोहम्मदन फ़इन्ना मोहम्मदन कद माता व मन काना मिनकुम याबुदुल्लाह फ़इन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, कि जो शख्स मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था वो सुन ले कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो चुके हैं, और जो कोई शख्स अल्लाह की इबादत करता था वो खुश हो जाए कि अल्लाह ताला जिंदा है और कभी फौत नहीं होगा। फिर आपने ये आयत पढ़ी कुरान करीम की जैसा कि पहले जिक्र हो चुका है कि वमा मोहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन कबल रसूल अफ़ाइम माता और कतल कलब तुम अलाकाबिक हूँ। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल थे और आपसे पहले जितने रसूल गुजरे हैं सब फौत हो चुके हैं, फिर क्यों ना आप क्यों ना फौत होंगे? अगर आप फौत हो जाएं या कत्ल किए जाएं तो क्या तुम लोग अपने एड़ियों के बल फिर जाओगे और इस्लाम को छोड़ दोगे? हज़रत उमर फरमाते हैं कि कुरान करीम की आयत हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने पढ़ी ये आयत तो मेरी आंखें खुल गईं और मुझे यूँ मालूम हुआ कि यह आयत अभी नाजिल हुई है, और मुझ पर ज़ाहिर हो गया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए हैं और मेरे पाँव कांप गए और मैं ज़मीन पर गिर गया। ये बयान करके हज़रत मुस्लिम फरमाते हैं कि एक ही अजमा सहाबा का है क्योंकि उस वक्त सारे सहाबा मौजूद थे, और दर हकीकत ऐसा वक्त मुसलमानों पर पहले कभी नहीं आया क्योंकि फिर कभी मुसलमान इस तरह जमा नहीं हुए। इस इज्तिमा में हज़रत अबू बकर ने ये आयत पढ़ी कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ अल्लाह ताला के एक रसूल हैं और आपसे पहले जिस कदर अल्लाह ताला के रसूल आए हैं वो सब के सब फौत हो चुके हैं, बस आपका फौत होना भी कोई काबिल ताज्जुब बात नहीं, और सारे के सारे सहाबा ने आपके साथ इत्तेफाक किया। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम इसी बात को बयान करते हुए फरमाते हैं हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के हवाले से कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु का इस उम्र पर कितना बड़ा एहसान है कि उसका शुक्र नहीं हो सकता। अगर वो तमाम सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम को मस्जिद नबी में इकट्ठे करके ये आयत ना सुनाते कि तमाम गुज़श्ता नबी फौत हो चुके हैं तो ये उम्मत हलाक हो जाती, क्योंकि ऐसी सूरत में इस ज़माने के मुफसिद उलमा यही कहते कि सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम का भी यही मज़हब था कि हज़रत ईसा ज़िंदा हैं, मगर अब सिद्दीक़ अकबर की आयत ममदुआ पेश करने से इस बात पर कुल सहाबा का इजमा हो चुका है कि कुल गुज़श्ता नबी फौत हो चुके हैं
بلکہ اس اجماع پر شیر بنائے گئے ہیں. ابو بکر کی روح پر خدا تعالیٰ ہزاروں رحمتوں کی بارش کرے. اس نے تمام روحوں کو ہلاکت سے بچا لیا اور اس اجماع میں تمام صحابہ بھی شریک تھے, ایک فرد بھی ان میں سے باہر نہ تھا. اور یہ صحابہ کا پہلا اجماع تھا اور نہایت قابل رشک قابل شکر کاروائی تھی. اور حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ اور مسیح موعود کی باہم ایک مشابہت ہے, اور وہ یہ کہ خدا تعالیٰ کا وعدہ قرآن شریف میں دونوں کی نسبت یہ تھا کہ جب ایک خوف کی حالت اسلام پر طاری ہوگی اور سلسلہ مرتد ہونے کا شروع ہوگا تب ان کا ظہور ہوگا. سو حضرت ابوبکر اور مسیح موعود کے وقت میں ایسا ہی ہوا, یعنی حضرت ابوبکر کے وقت میں آن رسول اللہ کی وفات کے بعد سدھا جاہل عرب مرتد ہو گئے اور صرف دو مسجدیں باقی تھیں جن میں نماز پڑھی جاتی تھی. حضرت ابوبکر نے دوبارہ ان کو اسلام پر قائم کیا, اور ایسا ہی مسیح موعود کے وقت میں کئی لاکھ انسان اسلام سے مرتد ہو کر عیسائی بن گئے. اور یہ دونوں حالات قرآن شریف میں مذکور ہیں, یعنی پیشگوئی کے طور پر ان کا ذکر ہے. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی خلافت کے بارے میں آتا ہے کہ جب صحابہ کرام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا علم ہو گیا تو انصار ثقیفہ بنی سعدہ میں جمع ہوئے. اس اجتماع میں مسئلہ خلافت پر گفتگو ہوئی. انصار خزرج کے رہنما سعد بن عبادہ کے گرد جمع ہو گئے. حضرت سعد بن عبادہ ان دنوں ولیل تھے. انہوں نے انصار کی قربانیوں اور خدمت اسلام کا تفصیلی تذکرہ کرتے ہوئے انہیں خلافت کا حقدار قرار دیا, مگر انصار نے حضرت سعد بن عبادہ کو ہی خلافت کے لیے موزوں قرار دے دیا. مگر ابھی انصار نے ان کی بیعت بھی نہ کی تھی کہ ان میں سے ہی کسی نے یہ سوال کر دیا کہ اگر مہاجرین نے ان کی خلافت کو تسلیم نہ کیا تو کیا ہوگا. اس پر ایک آدمی نے تجویز دی کہ ایک آدمی انصار میں سے اور ایک آدمی مہاجرین میں سے خلیفہ ہو. مگر حضرت سعد بن عبادہ نے اسے بنو اوس کی کمزوری قرار دیا. جب انصار ثقیفہ بنو ساعدہ میں خلافت کے متعلق بحث کر رہے تھے, حضرت عمر بن خطاب, حضرت ابو عبیدہ بن جراح اور دوسرے بڑے بڑے صحابہ کرام مسجد نبی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے سانحہ عظیم کے بارے میں ذکر کر رہے تھے. حضرت ابوبکر صدیق, حضرت علی اور دوسرے اہل بیت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین کے انتظامات میں مصروف تھے. کسی کو خلافت کے بارے میں ہوش نہ تھا اور اس بات سے بے خبر تھے کہ انصار اس مسئلے پر غور کرنے کے لیے جمع ہو چکے ہیں اور انصار میں سے کسی کو امیر چننا چاہتے ہیں. طبقات کبریٰ میں لکھا ہے کہ حضرت عمر حضرت عبیدہ بن جراح کے پاس تشریف لائے اور کہا کہ اپنا ہاتھ بڑھائیں تاکہ میں آپ کی بیعت کروں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے آپ کو اس امت کا امین قرار دیا گیا ہے. اس پر حضرت عبیدہ نے حضرت عمر سے کہا, جب سے آپ نے اسلام قبول کیا ہے میں نے اس سے پہلے کبھی آپ میں ایسی غفلت والی بات نہیں دیکھی. کیا تم میری بیعت کرو گے جبکہ تم میں صدیق اور ثانی اسنین یعنی حضرت ابوبکر موجود ہیں؟ اسی گفتگو کے دوران انہیں اجتماع انصار کی اطلاع ملی. اس پر حضرت عمر نے حضرت ابوبکر صدیق کو اندر پیغام بھیج کر بلایا کہ ایک ضروری کام ہے. تو حضرت ابوبکر نے تجہیز و تفین کی مصروفیت کا عذر کر کے باہر آنے سے انکار کر دیا. اس پر حضرت عمر نے دوبارہ پیغام بھیجا کہ ایک ایسی فوری بات پیش آئی ہے کہ آپ کی موجودگی وہاں ضروری ہے. جس پر حضرت ابوبکر باہر تشریف لائے اور حضرت عمر سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین سے اس وقت اور کون سا اہم کام ہے جس کے لیے تم نے مجھے بلایا؟ حضرت عمر نے کہا, آپ کو پتہ ہے کہ انصار ثقیفہ بنو ساعدہ میں جمع ہیں اور ارادہ کر رہے ہیں کہ حضرت سعد بن عبادہ کو خلیفہ بنا دیں. ان میں سے ایک شخص نے یہ کہا کہ ایک امیر ہم میں سے ہو اور ایک امیر قریش میں سے. یہ سنتے ہی حضرت ابوبکر صدیق, حضرت عمر اور حضرت ابو عبیدہ کے ہمراہ ثقیفہ بنو ساعدہ پہنچے. وہاں بھی بحث جاری تھی. حضرت ابوبکر صدیق, حضرت عمر اور حضرت ابو عبیدہ ان کے درمیان جا کر بیٹھ گئے. ایک روایت میں ہے, حضرت عمر فرماتے ہیں کہ ہم انصار کی طرف چل پڑے. جب ہم ان سے قریب پہنچے ان میں سے دو صالح آدمیوں اویم بن ساعدہ اور معان بن عدی سے ملاقات ہوئی.
उन दोनों ने अंसार के अजायम से उनको मुतले किया। फिर सवाल किया, आप लोग कहाँ जा रहे हैं? हमने कहा, हम अपने इन अंसारी भाइयों के पास जा रहे हैं। उन दोनों ने कहा, इनके पास जाना ज़रूरी नहीं, आप लोग ख़ुद मामला तय कर लें। कहते हैं, मैंने कहा, अल्लाह की कसम, हम ज़रूर उनके पास जाएंगे। बहरहाल वो गए। हज़रत उमर बयान करते हैं कि हम अंसार के पास पहुँचे। मैंने अपने दिल में कुछ कहने के लिए एक मज़मून सोचा था कि अंसार के सामने उसे बयान करूँगा। तो जब हम मैं उनके पास पहुँचा और बात शुरू करने के लिए आगे बढ़ा, मगर हज़रत अबूबकर ने मुझसे कहा, ठहर जाओ यहाँ तक कि मैं बात कर लूँ, इसके बाद जब जो तुम्हारा जी चाहे बयान करना। फिर हज़रत अबूबकर ने बोलना शुरू किया और जो बात मैं कहना चाहता था वो हज़रत अबूबकर ने बयान कर दी, बल्कि उससे भी ज़्यादा आपने कह दिया। हज़रत अबूबकर ने जो तकरीर की थी वो ये है, मुख्तसर इसका ज़िक्र है। अब्दुल्ला बिन अब्दुलरहमान बयान करते हैं कि हज़रत अबूबकर ने तकरीर शुरू की, अल्लाह की हम्द व सना के बाद कहा, यकीनन अल्लाह ने अपनी मखलूक की तरफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल और अपनी उम्मत का निगरान बनाकर भेजा ताकि वो अल्लाह की इबादत करें और उसकी तौहीद का इकरार करें, हालांकि इससे पहले वो अल्लाह के सिवा मुख्तलिफ माबूदों की इबादत करते थे और कहते थे कि माबूद अल्लाह के हजूर उनकी शफात करने वाले और नफ़ा पहुँचाने वाले हैं, हालाँकि वो पत्थर से तराशे गए थे और लकड़ी से बनाए जाते थे। फिर आप वोकर ने यह आयत पढ़ी कि वह याबुदूना मिन दूनिल्लाह मा ला यज़ुर्रुहुम वला यन्फ़ुहुम व यकूलूना हाउलाए शफ़ाउना इंदल्लाह, और वो अल्लाह के सिवा उसकी इबादत करते हैं जो ना उन्हें नुकसान पहुंचा सकता है और ना नफ़ा पहुंचा सकता है, और वो कहते हैं कि सब अल्लाह के हुज़ूर हमारी शफ़ात करने वाले हैं। माँ नाबुद हूँ अल्ला लेकरबूना माँ नाबुद हूँ लेकरबूना इल्लाज़ुल्फ़ा, कि हम इस मकसद के सिवा उनकी इबादत नहीं करते कि वो हमें अल्लाह के करीब करते हुए कुर्ब के ऊँचे मुकाम तक पहुँचा दें। अरबों को ये बात गिरा गुजरी कि वो अपने आबा व अजदाद के दीन को तर्क कर दें, और उमर ने फरमाया, ये आयतें पढ़ के, कि अरबों को ये बात गिरा गुजरी कि वो अपने आबा व अजदाद के दीन को तर्क कर दें, बस अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम में से अव्वलीन महाजरीन को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक के लिए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के लिए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वमसारी के लिए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपनी कौम की सख्त इज़ार रसानी और तकजीब के वक्त डटे रहने के लिए ख़ास कर लिया। हालांकि तमाम लोग अबूबकर ने फरमाया, हालांकि तमाम लोग उनके मुखालिफ थे और उन पर जुल्म करते थे, मगर बावजूद अपनी कम तादाद के और तमाम लोगों के जुल्म और अपनी कौम के इन उनके ख़िलाफ़ इकट्ठे हो जाने के वो कभी खौफज़दा नहीं हुए, और वो पहले थे जिन्होंने ज़मीन में अल्लाह की इबादत की और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए, और वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त और ख़ानदान वाले हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद लोगों में से इस मनसब के सबसे ज़्यादा हकदार हैं। इस मामले में सिवाय ज़ालिम के और कोई उनसे तनाज़ा नहीं करेगा। ए अंसार के ग्रोह, और तुम वो हो जिनकी दीन में फजीलत और इस्लाम में सबको ले जाने के मुतल्लिक इनकार नहीं किया जा सकता। अल्लाह के दीन और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मददगार बनने की वजह से अल्लाह तुमसे राज़ी हो गया, और उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत भी तुम्हारी तरफ ही रखी। आपकी अक्सर अजवाज और असहाब तुम्हारे यहाँ रहते हैं। मुहाजरीन अव्वलीन के बाद हमारे नज़दीक तुम्हारे मर्तबा का कोई भी नहीं। अमीर हम में होंगे और तुम वज़ीर, हर अहम मामले में तुमसे मशवरा लिया जाएगा और तुम्हारे बगैर अहम मामलात के मुतल्लिक फ़ैसला नहीं करेंगे। हज़रत अबूबकर ने सकीफ़ा बनु सायदा में जो तकरीर की थी, सीरत हलविया में इसका ज़िक्र इस तरह मिलता है, आपने फरमाया, अम्माबाद, जहाँ तक खिलाफत का मामला है तो अरब के लोग इसको सवाए कुरैश के किसी दूसरे कबीले के लिए कबूल नहीं करेंगे। कुरैश के लोग अपने हस्ब व नस्ब के अतबार से और अपने वतन के अतबार से, जो मक्का है,
सबसे अफजल और आला हैं। हमने नस्ब में तमाम अरबों से जुड़े हुए हम नस्ब में तमाम अरबों से जुड़े हुए हैं, क्योंकि कोई कभी भी कबीला ऐसा नहीं जो न किसी तरह कुरैश से रिश्ता या कराबत न रखता हो। हम मुहाजरीन वो लोग हैं जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया। हम ही आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरादरी और ख़ानदान के लोग और आपके रहमी रिश्तेदार हैं। हम अहले नबूवत हैं और खिलाफत के हकदार हैं। इन्हीं वाक़ियात का जिक्र करते हुए इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपनी मुसनद में हज़रत बकर का किरदार बयान किया है, और ये बयान करने के बाद कि हज़रत बकर ने आ हज़रत सल्लम पर की वफ़ात पर आकर मुसलमानों में तकरीर की और आपकी वफ़ात का ऐलान किया, फिर बयान हुआ है। रावी कहते हैं कि इसके बाद तकरीर करने के बाद और वफ़ात का ऐलान के मन करने के बाद हज़रत अबू बकर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हुम तेज़ी के साथ सकीफ़ा बनु साइदा की तरफ रवाना हुए। यहाँ तक के उनके पास पहुँचे तो हज़रत अबू बकर ने गुफ्तगू शुरू की और आपने कुरान करीम या अंसार की बाबत जो कुछ नाज़िल हुआ उसमें से कुछ ना छोड़ा, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार की फजीलत के बारे में जो कुछ फरमाया था वो सब बयान किया। फिर आप बकर ने फरमाया, तुम लोगों को इल्म है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर लोग एक वादी में चलें और अंसार दूसरी वादी में, तो मैं अंसार की वादी में चलूँगा। फिर हज़रत साद को मुखातब करके हज़रत बकर ने फरमाया कि ए साद, तुझे इल्म है कि तू बैठा हुआ था जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खिलाफत के हकदार कुरैश होंगे, लोगों में से जो नेक होंगे वो कुरैश के नेक अफराद के ताबे होंगे, और जो फाजर होंगे वो कुरैश के फाजरों के ताबे होंगे। हज़रत साद ने कहा कि आपने सच कहा, हम वज़ीर हैं और आप लोग उमरा हैं। जिक्र इंशाल्लाह आइंदा चलता रहेगा। मौजूदा जो दुनिया के हालात हैं इस बारे में भी दुआ के लिए कहना चाहता हूँ, इंतहाई ख़तरनाक हो चुके हैं और हो सकते हैं, बढ़ते जा रहे हैं। ये सिर्फ एक मुल्क नहीं बल्कि बहुत से ममालिक इसमें शामिल हो जाएंगे अगर ये इसी तरह बढ़ता रहा, और फिर इसका असर नस्लों तक रहेगा इसकी खौफनाक अंजाम का। खुदा करे कि लोग खुदा ताला को पहचानने वाले हों और अपनी दुनियावी ख्वाहिशात की तस्कीन के लिए इंसानों की जानों से न खेलें। बहरहाल हम तो दुआ कर सकते हैं और करते हैं, समझा सकते हैं और समझाते हैं, और एक अरसे से हम ये काम कर रहे हैं, लेकिन बहरहाल इन दिनों में ख़ास तौर पर अहमदियों को बहुत दुआ करनी चाहिए। अल्लाह ताला जंग की जो हालात हैं, खौफनाक हालात और तबाहकारियाँ जो हैं, जो उनका तसव्वुर भी इंसान नहीं कर सकता ऐसी तबाहकारियाँ हो सकती हैं, अल्लाह ताला उनसे इंसानियत को बचा के रखे। नमाज के बाद मैं जनाजा गायब भी पढ़ाऊँगा जो मुकर्रम खुशी मोहम्मद शाकर साहब रबी सिलसिला का है। गुज़श्ता दिनों में उनकी वफ़ात हुई 69 साल की उम्र में। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाह ताला के फज़ल से मौसी थे। इनके ख़ानदान में अहमदियत का नफूज इनके दादा हज़रत मौलवी करीम बख्श साहब सहाबी हज़रत मसीह अलैहि सलाम के ज़रिए से हुआ। उन्होंने ताउन का निशान देकर बैत की थी। इस तरह हज़रत मौलवी करीम बख्श साहब की अहलिया फजल बीबी साहबा के भाई हज़रत हाजी मोहम्मद अब्दुल्ला साहब ने भी हज़रत अक़दस मसीह माऊद अलैहि सलाम की हाथ पर बैत की साज़िश हासिल की थी। हज़रत हाजी मोहम्मद अब्दुल्ला साहब का नाम तारीख़ अहमदियत जिल्द हशतम में सहाबा हज़रत मसीह माऊद अलैहि सलाम की फहरिस्त में 23वें नंबर पर दर्ज है। बहरहाल खुशी मोहम्मद शाकर साहब का जहाँ तक जिक्र है, ये 1969 में इन्होंने मैट्रिक का इम्तहान पास किया, ज़िंदगी वक्फ की, जामिया अहमदिया में दाखिल हुए। 1977 में जामिया से शायद की डिग्री हासिल की। 1978 में अरबी फ़ाज़िल का इम्तहान पास किया। फिर जमाती खिदमात करते रहे, साथ ही इन्होंने 1987 में एम ए इस्लामियात की डिग्री भी हासिल की। और गिनी कुनाकरी में बतौर मुबल्लिग़ सिलसिला की तौफीक पाई, इलावा पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों के, वहाँ फ्रेंच ज़बान में डिप्लोमा भी हासिल किया इन्होंने।
अल्लाह ताला ने इनको छः बेटों से नवाजा, एक बेटे इनके मुरब्बी सिलसिला हैं नासर इस्लाम साहब, रवा में हैं सुगतनाद, 70 से 91 तक पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में इनको खिदमत की तौफीक मिली और 91 से 2007 तक सेरा लियोन और गिनी कुनाकुरी में खिदमत की तौफीक पाई। वहाँ से वापस आए 2008 से अजमन के दफातर के मुख्तलिफ शोबाजात में काम की तौफीक मिली। एडिशनल नाज़िर इस्लाह अरशद मुकामी और नज़ारत मुरामा में खिदमत की तौफीक मिली। अफ्रीका में जब थे ये, उनके ज़रिए से कई सईद रूहों को अहमदियत में दाखिल होने की तौफीक मिली, कई जमातें कायम हुई। बड़े बेनफ्स और मेहनत करने वाले मुवल्लिक थे, बड़े ईमान अफरोज़ इनके तबलीग के मैदान के भी वाक़ियात हैं जो मुख्तलिफ लोगों ने बयान किए हैं, किस तरह अल्लाह ताला इनकी मदद फरमाता था। इनको July 1986 में कलमा तैयबा केस में असीर राय मौला रहने की भी साजिश हासिल हुई। इनकी अहलिया लिखती हैं कि मेरी सारी ज़िंदगी इस बात की गवाह है कि उन्होंने आज तक ना नमाज छोड़ी ना ही कभी तहज्जुद। जमाती दौरे से वापस आते, थकावट के बावजूद भी नमाज लाजमी अदा करते, बाजमाज अदा करने की कोशिश करते, शदीद बीमारी के बावजूद यहाँ तक के चलना मुश्किल होता मगर बाजमात नमाज के लिए लाजमी जाते। बेशुमार खूबियों के मालिक थे, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल्लिबाद की अदायगी में हमतन मशगूल थे, तकवा की बारीक राहों पर चलने वाले, खिलाफत से वालियाना इश्क, इताअत गुजार, आजजी, इनकिसारी, मुरब्बियान और जमाती अहदेदारान का एहतराम, बच्चों से शफकत, सखावत, अकरबा और गुरबा परवरी, मिलनसार, तबलीग का ख़ास शौक रखने वाले थे। बीमारी के आखिरी अयाम में भी तब जब यह ज़्यादा ख़राब हो गई तो उनको 3 दिन 3 रात तक इनको एमरजेंसी में ले जाया जाता रहा। जब भी वापस घर आते तो फिर भी आके घर में तहज्जुद की नमाज कभी नहीं छोड़ते थे। और एक दिन तो हस्पताल से आए, बीमार तबीयत थी, फजर की नमाज पढ़ी और फिर तैयार होके दफ्तर भी चले गए। बारह जब इनको रोका जाता तो कहते थे यही एक वक्फ़ ज़िंदगी का काम है और मेरे काम से मुझे ना रोको। इनके बेटे नासिर इस्लाम और रबी सिलसिला हैं, कहते हैं जब से हमने होश संभाला है वालिद को तहज्जुद गुज़ार ही देखा है और इताअत के आला मुकाम पर पाया है। कोई भी जमाती अहदेदार होता, ख़ास छोटा हो या बड़ा, इसकी इताअत करते। रोज़ाना सदका देना और खैरात करना मामूली ज़िंदगी था। रोज़ का काम रोज़ करते, बहुत मिलनसार थे, तबलीग का बेइंतहा शौक़ था। तो कहते हैं खाकसार ने अपने वालिद को नमाज पर जाते हुए वापसी पर या सुबह की सैर पर सफ़र के दौरान अफ्रीका में या किसी होटल में बैठे हुए तो वहाँ खाने खाते वक्त या इंतज़ार गाह में अगर कहीं बैठे हैं वेटिंग रूम में तो वहाँ इंतज़ार करते वक्त पुलिस अफसर हों या मिलिट्री के अफसर हों जिनको भी मिलते उनको तबलीग करते और कोई मौका हाथ से ना जाने देते। और कई नज़र आ जाता है कोई शख्स तो हम कहा करते थे अब ये आदमी नज़र आ गया हमारे अब्बा को, अब इससे जान नहीं छुड़वा सकता, उनको तबलीग करके छोड़ेंगे। फिर कहते हैं कि एक भाई इनके बेटे इनके के वालिद साहब ने बताया कि अफ्रीका में तबलीग के हवाले से काफ़ी मसाइल सामने आ रहे थे, काफ़ी दुआएँ कं, तहज्जुद पढ़ी तो सजदे में आवाज़ आई, मेरी सरिश्त में नाकामी का खमीर नहीं है। कहते हैं इसके बाद अगले दिन जो रोग तबलीग के हवाले से थी वो दूर हो गई। बहरहाल इनके बारे में बहुत से लोगों ने वाक़ियात लिखे हैं और हर एक ने यही लिखा है कि मिलनसार थे, आजज थे, दुआगो थे, खिलाफत से पुख्ता ताल्लुक़ था और अल्लाह ताला पर कामिल तवक्कुल करने वाले इंसान थे। अल्लाह ताला मग़फ़िरत रहम को सलूक फरमाए, दर्जात बुलंद करे, इनकी औलाद को भी इनकी नेकियां जारी रखने की तौफीक दे।
Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ